Hi everyone, welcome back to our channel. My name is Karnima and today I am bringing to you another important video about SEBI Grade A exam. So already aap logon ne preparation start kar di hongi for SEBI exam. It is going to be somewhere around January or max to max Feb mein ho jayega aapka exam. I'm hoping preparation start ho chuki hongi. That is why this video is going to be very important for all of you. इस वीडियो में वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस दैट आर आस्क्ड इन 2022 सेबी एग्जाम फेज वन पेपर टू. तो फेज वन पेपर टू में जो भी आपके क्वेश्चंस आए हुए हैं सेबी में वी आर गोइंग टू डिस्कस दैट. वी आर आल्सो गोइंग टू डिस्कस कितने क्वेश्चंस फैक्चुअल हैं, कंसेप्चुअल हैं, व्हाट इज द वेटेज ऑफ न्यूमेरिकल्स आस्क्ड इन सेबी एग्जाम स्पेशली इन फेज वन. So one of the questions that is asked often from us by the students is that what is the difficulty level of phase 1 exam. Bolte to hai ki qualifying hai, but is it easy, is it difficult? All the questions are going to be answered here in this video today. Also because the exam bahut pass hai, we don't want anybody of you to skip past year papers. Bahut zyada important hota hai. We often fail to understand the importance of analyzing previous year papers. तो previous year papers को analyze करना बहुत ही ज़्यादा important है and we are going to help you for that. Start करते हैं SEBI 2022 phase 1 paper 2. जितने भी questions पूछे गए हैं, कौन से topics important है, everything is going to be discussed in this video today. The first question is, accounting is the process of recording the financial transactions of a business. Basic accounting की definition है. The question is, which of the following is not a qualitative characteristic of accounting? Now, ये जो question है, सबसे पहले basics of accountancy का question है. Commerce and accountancy subject में से ये question आया है. This caters to basics of accounting. So it just wants, the question wants to check your understanding of accounting as a whole, as a concept, and in depth. Not a qualitative characteristic. So they want to know, do you know about qualitative characteristics or not? ठीक है. Another very important thing is कि कोई भी ऐसी negative words अगर question में है, for example not or incorrect statement अगर बतानी है, always beware of such statements or words in the question. ठीक है. So the answer to this question is accountability. थोड़ा confusing हो सकता है. I think one option was also a convention. ठीक है. सो अगर इन्होंने कंसिस्टेंसी कन्वेंशन दे दिया, सो यू शुड नो दिस इज अ कन्वेंशन. ठीक है. और प्रिंसिपल्स दे दिए, सो थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है, बट इफ यू हैव बेसिक अंडरस्टैंडिंग ऑफ अकाउंटिंग दिस वाज अ डूएबल क्वेश्चन फॉर यू. ठीक है. सो अब इससे हमें समझ आ गया बेसिक्स ऑफ अकाउंटिंग को हमें अच्छे से करना है. क्वेश्चन विल डेफिनेटली बी आस्क्ड फ्रॉम दिस बिकॉज अगर इफ यू आर टेकिंग अप अ सब्जेक्ट उसका बेसिक पढ़ना तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है. क्वेश्चन नंबर टू, इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 18 relates to which, to revenue recognition. It applies to which of the following. तो सबके अलग अलग accounting standard, Ind AS सबके अलग अलग हैं. Hire purchase का अलग है, contract का अलग है. तो we have to tell कि revenue recognition जो कि है Ind AS 18, ये किस में deal करता है. तो इस question से what we understand is Ind AS को हमें पढ़ना है, but not in detail. अभी स्पेशली फॉर फेज वन इतना डिटेल पढ़ने की आपको जरूरत नहीं है, बट ऑलवेज रिमेंबर कि सारे इंडेस का नाम क्या है, द नंबर ऑफ इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, व्हाट डू दे डील विद, और बेसिक्स क्या बात करी है उसमें, हाउ टू कैलकुलेट रेवेन्यू या क्या, व्हाट आर द टॉपिक्स दैट आर कवर्ड, ये तो आप पढ़ ही लीजिएगा. ठीक है. स्पेशली फॉर फेज वन. फेज टू में वी डू ऑल दीज इन डिटेल. ओके. थर्ड क्वेश्चन, A debenture is a type of long-term business debt not secured by any collateral. Debenture की definition है. The question is, which of the following is incorrect regarding debenture? Again, a negative statement, incorrect. Question ये भी पूछ सकता था, which of the following is correct regarding debenture? So, option is, it is a part of owned capital. Interest on debenture is charged to the P&L account. Can be issued at discount and redeemed at a premium. Company may either repay the debt or convert the debenture into shares. So if you have enough knowledge about debentures, अगर आपने पढ़ा है debenture as a concept, shares क्या होते हैं, debentures क्या होते हैं, basic understanding से ही ये question solve हो जाएगा. It is a very easy question asked from commerce and accountancy section. The answer to this is, it is a part of owned capital. This is an incorrect statement. ठीक है. तो like I said, basics of debenture से ये question solve हो सकता था, if you would have known what is the basic basics about debenture. ठीक है. Question number four, an asset is a resource with economic value that an individual or a corporation owns or controls with the expectation that it will provide a future benefit. Asset ki definition hai. The question is about intangible asset. Which of the following is an intangible asset? Again, an easy question. Agar aapko asset pata hai, what is an asset? See, if you're preparing accountancy as a subject,
एक एक हेड ऑफ बैलेंस शीट पीएनएल अकाउंट आपको अच्छे से पढ़ना ही पढ़ना है. इन प्रीवियस क्वेश्चन वी हैड अ लुक एट अबाउट डिबेंचर और डेट एज अ होल. नेक्स्ट प्रोबेबली नेक्स्ट टाइम शेयर्स पे कोई क्वेश्चन आ जाए तो एक एक हेड को आपने अच्छे से पढ़ना है इन बैलेंस शीट. One such question is intangible asset. Now, it is an easy question if you know the concept of intangible assets. The answer to this is mining rights. Because the rest of the assets are tangible, we can touch them and feel them. Leasehold land, it is a PPE. It's a PPE. Cash, again, tangible. Current asset, railway siding, these are all tangible assets. Okay, question number 5. A right shareholder transfers his rights to another person, this will come under which type of right? Again, commerce and accountancy ka question hai, but a doable question. Agar ye concept aapko pata hai, if you've understood ki rights kya hote hain, transferring of right kya hota hai, you would be able to solve this question. So, thoda sa confusing options the iske. The options were renunciation of right, resale of right, recalling of right, redemption of right. You can get confused between redemption, recalling, renunciation. In this question, question is asked about transferring right, not selling of rights or not selling of shares. Okay, the question is about transfer of right. The answer to this is renunciation of right. Ek bahut bada concept hai commerce and accountancy mein. If you would have read it, you would have known. So it is a doable question, not a difficult question in my opinion. Moving on. Again, concept. This was a concept-based question. Transfer of rights ka concept aapko samajhna hai. For next time, this becomes important. This concept as a whole becomes important. Next question. If the due date of a bill is after the date of closing the account, then we write the interest from the date of closing. Always keep in mind when you're reading the question, ki kya kya highlighted points hai. What is the question talking about? So we write the interest from the date of closing as dash. On the relevant side of account current. So, ye basic hai. This again was a difficult question for a lot of people because ye concept humne nahi padhe hue the initially. So, red ink interest, blue ink interest, pehle to ye confusing options hai. The correct answer is red ink interest. Ab isme hota kya hai? If there's a bill jiski due date account close hone ke baad fall kar rahi hai. If there's a bill, this is a question from Bill of Exchange, Commerce and Accountancy section ka. So, if there is a bill, जिसकी ड्यू डेट अकाउंट क्लोज होने के बाद फॉल कर रही है, सो इंटरेस्ट ऑन दैट बिल विल बी रिटन इन रेड इंक. दैट्स इट. ये सिंपल कॉन्सेप्ट है इसका. सो उसको कहते हैं रेड इंक इंटरेस्ट. दैट वाज अ क्वेश्चन शायद उस टाइम पे हम लोगों ने नहीं पढ़ा था, बट नाउ दैट यू हैव रेड इट यू नो व्हाट दिस कॉन्सेप्ट टॉक्स अबाउट. दिस माइट हैव बीन अ डिफिकल्ट क्वेश्चन फॉर अ फ्यू ऑफ यू, बट अब तो हमने पढ़ लिया है. कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी का क्वेश्चन है. नेक्स्ट क्वेश्चन. Which of the following is not shown under exceptional item in P&L account? Again, a negative statement, a negative word in the question. Not shown under exceptional item in P&L account. See, P&L mein do type of items hoti hain. One is exceptional, the other one is extraordinary. Dono hi unusual items hain. Dono hi unusual items hain. These are not a part of the ordinary course of business. These items, you can for example, profit or loss on disposal of fixed asset. Fixed asset aap recurring nature mein aap dispose of nahi karte. You know, you dispose of a fixed asset once in a while. That's why it becomes an exceptional item. Okay, so the answer to this is sale of investment in subsidiary and associated companies. Again, ye agar concept aapne padha hoga, if you would have read the concept of exceptional item, extraordinary item, comprehensive income, aise concepts jo hai P&L mein hai. So, ab isse hame kya pata lagta hai? P&L is very important. You know, statement of profit and loss according to Schedule 3 is a very important concept. It is a part of class 11th ki accountancy, class 12th ki accountancy book mein you will find the concept of statement of P&L and balance sheet as well. So, ye bahut important part hai commerce and accountancy ka. Next, which of the following is a buyback condition? Again, commerce and accountancy ka question hai and an easy question. Jisko bhi pata hai buyback क्या होता है, अ कॉन्सेप्ट ऑफ बायबैक, उन्होंने कंडीशंस पढ़े ही पढ़े होंगे. बिकॉज आफ्टर अंडरस्टैंडिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ बायबैक यू गो फर्दर एंड यू अंडरस्टैंड कि कंडीशंस क्या होते हैं बायबैक के लिए. एंड द कंडीशन टू बी फॉलोड इज द डेट इक्विटी रेशियो शैल नॉट एक्सीड 2:1. अ वेरी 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 इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये कि डेट इक्विटी रेशियो बायबैक करने के बाद 2:1 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, कैपिटल नहीं बढ़नी चाहिए. बेसिक इसका यही है. And for next time, prepare this concept if you haven't already. Last year, अगर आपने exam दिया था
एंड दिस वॉज अ कॉन्सेप्ट दैट यू हैडन प्रिपेयर्ड, अब अच्छे से प्रिपेयर करके जाइएगा. एंड फॉर दोज ऑफ यू हु आर गिविंग द एग्जाम फॉर द फर्स्ट टाइम, ये कॉन्सेप्ट यू कैन नोट देम डाउन कि ये पहले आए हुए हैं, कितनी डेप्थ में आए हुए हैं, ये अब आपको अच्छे से नेक्स्ट टाइम के लिए पढ़ने हैं. Also, if you've already prepared, अभी तक आपने अच्छे से prepare कर लिया है, you have to, you know, take a look कि आपको ये समझ आ रहे हैं, you are able to answer these questions or not. So, take it as a mock test कि you are able to answer these questions or not. जो जो नहीं answer हो रहे हैं, write them down, read the concepts in detail going forward. Next, which of the following is capital expenditure? Again, इसमें not नहीं पूछा है. The question is asking, is capital expenditure? ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है बिकॉज कैपिटल एक्सपेंडिचर इज अ नॉन रिकरिंग एक्सपेंडिचर. एक होता है रिकरिंग एक्सपेंडिचर, देन नॉन रिकरिंग एक्सपेंडिचर. ठीक है, फॉर एग्जांपल कोई एक्विजिशन ऑफ एसेट करा है तो दैट्स अ नॉन रिकरिंग एक्सपेंडिचर, राइट. बट उस पर अगर आप कुछ बार बार एक्सपेंडिचर कर रहे हैं, यू नो, उस एक एसेट पे, उसको न्यू बनाने के लिए और मेंटेनेंस के लिए, इफ यू आर, यू नो, मेकिंग अ रिकरिंग एक्सपेंस, दैट फॉल्स अंडर नॉट नॉन कैपिटल एक्सपेंडिचर, राइट. तो ये एक कॉन्सेप्ट है, बहुत अच्छा, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बेसिक्स ऑफ अकाउंटेंसी में कवर होता है, क्लास 11th एंड 12th. तो कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कुड हैव बीन अ डिफिकल्ट क्वेश्चन फॉर अ फ्यू ऑफ यू बिकॉज इसके ऑप्शंस थोड़े से कंफ्यूजिंग है, राइट. अगेन, अगर आपको लगता है कि एलिमिनेट हो सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल पेमेंट ऑफ सैलरीज, वेजेस, पेंशन, तो ये एलिमिनेटेड क्वेश्चन है क्योंकि रिकरिंग एक्सपेंडिचर है. सिमिलरली रीपेंटिंग ऑफ ओल्ड वैन, आप बार बार रीपेंट करवा सकते हो, रिकरिंग एक्सपेंडिचर है. तो एलिमिनेशन बहुत क्वेश्चंस में हो सकता है. कीप एन आई फॉर सच क्वेश्चंस जो शायद आपको ऑन द फेस ऑफ इट डिफिकल्ट लग रहे हो, बट प्रोबेबली उनके ऑप्शंस बहुत ज्यादा डिफरेंट हो एंड वन ऑफ यू नो द ऑप्शन इज क्लियरली एन आंसर, वो आपको देख के ही पता लग रहा हो. सो कीप एन आई फॉर सच क्वेश्चंस. ऑल्सो देर माइट बी क्वेश्चंस जो जिनके ऑप्शंस बहुत क्लोज होंगे. अगेन, if you have to understand कि ये question difficult है या easy है. If you feel like the question is difficult, try to eliminate the options. If you're unable to eliminate the options, then you can probably skip it or come back to it later on. But for the timing, you can mark it or you can skip it. ठीक है, next question. Which of the following is a commitment item in financial statement? Now, अभी हमने PNL का एक question पढ़ा था. Now, a question from financial statements. जिससे हमें समझ आता है, schedule 3, statement of PNL and financial statements बहुत important है for a company. Now, the question is asking commitment item. So, दो type की items होती है. One is contingency item, second is commitment item. The difference between the two is, जो contingency item है, the contingency of of anything, of a liability basically, takes place on happening or non-happening of an event. ठीक है, तो वो एक हमारी जो liability है, it depends if an event will take place or if an event will not take place. That means it is contingent. ठीक है, कमिटमेंट आइटम इज, ये हमारी कमिटमेंट है कंपनी की. ठीक है, दिस माइट बी अ लायबिलिटी. द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज अनकॉल्ड लायबिलिटी. ठीक है, इट इज ऑल्सो कवर्ड इन वन ऑफ द अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स एज वेल, बट शेड्यूल 3 फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में ये पार्ट आता है. सम ऑफ यू माइट हैव रेड इट, सम ऑफ यू माइट नॉट हैव रेड इट. अगर अभी तक आपने ये नहीं पढ़ा है, गोइंग फॉरवर्ड इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से पढ़िएगा. ठीक है, द कॉन्सेप्ट ऑफ स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट एंड स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल, ये दो कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से पढ़ने हैं गोइंग फॉरवर्ड. ठीक है, नाउ दिस क्वेश्चन माइट हैव बीन डिफिकल्ट फॉर अ फ्यू ऑफ यू हैड यू गिवन द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, बट अब ये कॉन्सेप्ट हमने अच्छे से समझ लिया है. आई एम होपिंग आप सब लोग को भी ये कॉन्सेप्ट आता होगा ऑलरेडी इफ यू हैव स्टार्टेड प्रिपेयरिंग. नेक्स्ट क्वेश्चन, ये कॉस्टिंग सेक्शन का क्वेश्चन है, नॉट फ्रॉम कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी. लीन मैन्युफैक्चरिंग इज अ प्रोडक्शन प्रोसेस बेस्ड ऑन एन आइडियोलॉजी ऑफ मैक्सिमाइजिंग प्रोडक्टिविटी वाइल साइमल्टेनियसली मिनिमाइजिंग वेस्ट. तो डेफिनेशन ऑफ लीन पूछी गई है. द क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ पार्ट ऑफ लीन सिस्टम. अगेन, नॉट अ नेगेटिव स्टेटमेंट, इज नॉट अ पार्ट ऑफ लीन सिस्टम. पुश सिस्टम, कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट, देयर इज जीरो वेस्टिंग टाइम, जीरो इन्वेंटरी. जिसको भी लीन का कॉन्सेप्ट पता होगा, दे वुड नो द आंसर इज पुश सिस्टम बिकॉज लीन टॉक्स अबाउट पुल सिस्टम. ठीक है, क्योंकि इसमें हम मैक्सिमाइज करते हैं प्रोडक्टिविटी को, एंड दैट इज व्हाई वी ऑल्सो मिनिमाइज वेस्ट. तो इस क्वेश्चन से हमें क्या पता लगता है, लीन मैन्युफैक्चरिंग इज इम्पॉर्टेंट इन कॉमर्स इन कॉस्टिंग सेक्शन. ठीक है, तो लीन को अगर अभी तक आपने छोड़ा है या नहीं पढ़ा है, सबसे पहले डू लीन इन कॉस्टिंग, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था, जिसको भी पता है लीन मैन्युफैक्चरिंग क्या होता है, अगर आपने एक पेज भी पढ़ा है, इफ यू रेड इवन अ सिंगल पेज अबाउट लीन मैन्युफैक्चरिंग, यू वुड नो द आंसर टू दिस क्वेश्चन. नेक्स्ट, बजटरी कंट्रोल इज, okay, budgetary control is a financial jargon for managing income and expenditure. The question is on budgetary control, another important topic in costing
ठीक है. सो द क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ फीचर ऑफ बजटरी कंट्रोल. जिसको भी कॉन्सेप्ट पता होगा दे विल बी एबल टू आंसर दिस क्वेश्चन. पहले तो नॉट, अगेन अ नेगेटिव स्टेटमेंट. ठीक है, तो कॉन्सेप्ट अगर आपको पता है बजटरी कंट्रोल का यू वुड बी एबल टू आंसर दिस क्वेश्चन. अनदर कॉन्सेप्ट इज मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन, MBE. ठीक है, सो क्वेश्चन सिर्फ यहीं पे ही कंफ्यूजिंग है, बाकी ऑप्शंस यू कैन आल्सो एलिमिनेट. फॉर एग्जांपल ऑप्शन नंबर ई, इट मेक्स शो दैट द रिक्वायर्ड करेक्टिव स्टेप्स विल बी टेकन एट द राइट टाइम व्हेन देयर आर डिविएशंस. ठीक है, तो ये बजटरी कंट्रोल का पार्ट है. यू वुड नो कि अगर आपने बजटरी कंट्रोल का कॉन्सेप्ट समझा है यू वुड नो दिस इज अ पार्ट ऑफ बजटरी कंट्रोल एंड विच इज नॉट अ पार्ट ऑफ बजटरी कंट्रोल दिस वन. इट इज नॉट यूजफुल फॉर MBE. तो अगेन MBE इज अ कॉन्सेप्ट यू हैव टू अंडरस्टैंड. सी ऑप्शंस में अगर कोई ऐसी चीज, इफ यू आर फाइंडिंग एनीथिंग दैट यू हैव नॉट रेड इट अभी तक, मेक श्योर यू डू इट, बिकॉज ऑप्शन भी आया हुआ है. इवन इफ इट्स नॉट अ पार्ट ऑफ क्वेश्चन बट इवन इफ इट्स इंक्लूडेड इन ऑप्शन यू हैव टू अंडरस्टैंड इट इन डिटेल. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज ऑन TPM, टोटल प्रोडक्टिव मेंटेनेंस. द क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट इंक्लूडेड इन TPM. अगेन नेगेटिव स्टेटमेंट है, इसको भूलना नहीं है. समटाइम्स यू माइट फील लाइक कि द क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ पार्ट ऑफ TPM और टॉक्स अबाउट TPM. तो सबसे पहले तो TPM एज अ कॉन्सेप्ट बिकम्स इंपॉर्टेंट. देन लुकिंग एट द क्वेश्चन, कौन सी नेगेटिव स्टेटमेंट्स है, कौन सी पॉजिटिव स्टेटमेंट पूछ रहा है, दैट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. द आंसर टू दिस इज रूटीन मेंटेनेंस. इसमें आपको TPM का प्रॉपरली समझना है, वॉट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ TPM, वॉट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ TPM, वाई इज इट इम्पॉर्टेंट. तो थोड़ा बहुत बेसिक्स आपको TPM के लिए पढ़ना है फॉर फेज वन. अगेन फेज टू में हम इनको डिटेल में सारे कॉन्सेप्ट अच्छे से पढ़ेंगे बिकॉज वील हैव इनफ टाइम, एक और महीना मिल जाता है. बट इफ यू फील लाइक टाइम इनफ नहीं है तो बेसिक्स तो आप पढ़िए ही पढ़िए ये सारे कॉन्सेप्ट्स का, विच आर आस्क्ड इन द प्रीवियस ईयर. लीन, TPM, ये सब तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है, वेरी इंपॉर्टेंट एंड विल बी आस्क्ड इन योर एग्जाम्स. अनदर इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट DMAIC. नाउ दिस इज अ वेरी इजी क्वेश्चन. इसमें सिर्फ आपको फुल फॉर्म पूछी है DMAIC की. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ कॉम्पोनेंट ऑफ DMAIC. तो अगर आपको पता है यू विल नो द आंसर. अ वेरी इजी क्वेश्चन. डिफाइन, एनालाइज, मेजर, इम्प्रूव. करेक्ट गलत है, इसकी जगह होता है कंट्रोल. तो अगेन सिर्फ फुल फॉर्म पूछी है इसमें. तो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस भी यू हैव टू नो कौन से इजी हैं, कौन से डिफिकल्ट हैं. दिस वाज अ वेरी इजी क्वेश्चन. जिसको भी फुल फॉर्म पता होगी DMAIC की दे वुड नो द आंसर टू दिस क्वेश्चन. कैनबन, अनदर इम्पॉर्टेंट टॉपिक. नाउ कैनबन जो है वो JIT का पार्ट है, जस्ट इन टाइम मैन्युफैक्चरिंग. प्रोडक्शन ट्रैक करता है प्रोडक्शन को एंड ऑर्डर ऑफ न्यू शिपमेंट. सो कैनबन भी अगेन मिनिमाइजिंग वेस्टेज पे फोकस करता है यूजिंग अ कार्ट सिस्टम. सो सबसे पहले तो कॉस्टिंग का क्वेश्चन है. कैनबन इज एन इम्पॉर्टेंट टॉपिक फ्रॉम कॉस्टिंग सेक्शन. अगर अभी तक नहीं पढ़ा है डू इट एज सून एज पॉसिबल. ये क्वेश्चन प्रोबेबली इट वॉज डिफिकल्ट फॉर अ फ्यू स्टूडेंट्स बिकॉज इसमें डिटेल में पूछा है कैनबन. अभी तक हमने जो भी टॉपिक्स देखे हैं, लीन, TPM, DMAIC, इन टॉपिक्स पे देव आज जस्ट बेसिक क्वेश्चन, देव जस्ट टच्ड. आगे भी एक दो क्वेश्चन हैं इन्हीं टॉपिक्स पे, बेसिक्स पूछे हैं. बट दिस वॉज वन सच क्वेश्चन जिसमें डिटेल में पूछ लिया है. तो इफ यू फील लाइक कि अगर आपने नहीं करा है, डू नॉट पैनिक. अगर आपने डिटेल अभी तक नहीं करी है और यू नो इवन बिफोर द एग्जाम यू हैवंट कंप्लीटेड डिटेल ऑफ एनीथिंग, एनी टॉपिक, डू नॉट लूज होप. एक ही क्वेश्चन है ना जो नहीं आता है आपको, मूव फॉरवर्ड, नेक्स्ट क्वेश्चन करिए. इफ यू फील लाइक क्वेश्चन और करने हैं देन यू कैन डू दिस. अदरवाइज अगर कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन है यू कैन स्किप इट. नाउ इट इज अ डिटेल्ड क्वेश्चन टॉकिंग अबाउट कैनबन. द करेक्ट आंसर इट मेक्स प्रोसेस पॉलिसीज इम्प्लिसिट. कैनबन क्या है, ये मिनिमाइज करता है वेस्टेज को. दैट इज वाई पॉलिसीज जो है एक्सप्लिसिट हो जाती है. वी नो वट द पॉलिसीज आर अबाउट जस्ट इन टाइम मैन्युफैक्चरिंग. ठीक है, तो दिस वॉज द आंसर. अगेन कॉन्सेप्ट जिसको पता होगा दे माइट हैव सॉल्व दिस. अगर अभी तक आपने कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ा है, अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ कैनबन. अनदर क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग मीन्स चेंज फॉर बेटर एंड कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट. अ वेरी इजी क्वेश्चन. ये तो डेफिनेशन ही दी हुई है आपको क्वेश्चन में एंड यू जस्ट हैव टू आंसर कि ये वॉट इज द क्वेश्चन टॉकिंग अबाउट. जिसने भी पढ़ा होगा काइजन कॉस्टिंग दे वुड नो द आंसर इज काइजन कॉस्टिंग. बाकी सब और भी क्वेश्चन हमने ऊपर देखे हैं. JIT का हमने देख लिया, TPM हमने देख लिया, 5S का एक क्वेश्चन नीचे है. ठीक है, तो अब ये सारे टॉपिक्स भी आपको करने हैं. इफ यू हैवंट ऑलरेडी प्रिपेयर्ड दीज, डू इट ASAP. कॉस्टिंग में दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स. काइजन कॉस्टिंग, JIT, 5S, TPM, 6 Sigma, और भी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, वो आपके सिलेबस में है. तो इनको बहुत अच्छे से पढ़िएगा, दे वेरी इंपॉर्टेंट. वी हैव सीन क्वेश्चंस आए हैं इन लाइन फ्रॉम कॉस्टिंग.
ठीक है, द आंसर इज काइजन कॉस्टिंग. अ वेरी इजी क्वेश्चन, वेरी वेरी इजी क्वेश्चन. नेक्स्ट 5S, अगेन एन इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट. 5S अगेन बहुत इजी क्वेश्चन था, जैसे काइजन का था वैसे ही दिस इज ऑल्सो वेरी इजी क्वेश्चन. इसमें बस आपको पूछा है 5S में विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ पार्ट ऑफ 5S. सारे S गिवन है, सपोर्ट, चैन, सॉर्ट, स्टैंडर्डाइज, सेट एंड ऑर्डर. द आंसर इज सपोर्ट, बिकॉज इसमें सस्टेन होता है. ठीक है, सपोर्ट कुछ नहीं होता 5S में, द आंसर इज सस्टेन. बेसिक्स आपने पढ़े होंगे, यू वुड नो द आंसर. अगेन अ वेरी इजी क्वेश्चन, वेरी डुएबल क्वेश्चन. ये क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी था, कॉस्टिंग का क्वेश्चन है. विच ऑफ द फॉलोइंग इज इनडायरेक्ट मटीरियल. सी ऑन द फेस ऑफ इट इट माइट लुक लाइक एन ईजी क्वेश्चन, अगर आपने ऑप्शन नहीं पढ़े हैं. द क्वेश्चन इज ईजी, इट्स नॉट डिफिकल्ट, बट ऑप्शन कैन बी कंफ्यूजिंग. बिकॉज इसमें इन्होंने क्या करा है, इन द क्वेश्चन व्हाट दे हैव डन इज दे हैव गिवन एन इनडायरेक्ट मटीरियल एंड दे हैव ऑल्सो गिवन द यूसेज. सो इफ यू लुक एट द यूसेज यू विल फील लाइक कि यार ये तो डायरेक्ट मटीरियल है और दिस माइट ऑल्सो बी एन इनडायरेक्ट मटीरियल. सो ओनली द ऑप्शन वर कंफ्यूजिंग. तो जूट फगानी बैग्स, स्टोर फॉर कैंटीन, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है फॉर सम पीपल. द आंसर इज स्टोर्स फॉर कैंटीन इज एन इनडायरेक्ट मटीरियल. ओके, तो कॉन्सेप्ट अच्छे से पढ़ने हैं कॉस्टिंग में. दिस इज व्हाट वी हैव अंडरस्टूड फ्रॉम द कॉस्टिंग सेक्शन, कि कॉन्सेप्ट्स बहुत अच्छे से पढ़ने हैं. ओके, नाउ कंपनीज एक्ट के कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं. एनसीएलटी इंपॉर्टेंट है फॉर योर एग्जाम. सबसे पहले तो इट इज देयर इन योर सिलेबस, अ होल चैप्टर ऑन एनसीएलटी इज देयर. द प्रेसिडेंट ऑफ एनसीएलटी शुड बी अ जज ऑफ द हाई कोर्ट फॉर हाउ मेनी ईयर्स. इट्स अ फैक्चुअल क्वेश्चन. इफ यू नो द आंसर, यू नो द आंसर. आप सोच नहीं सकते हैं, कोई कॉन्सेप्ट नहीं है इसके पीछे. टू लर्न दिस क्वेश्चन यू हैव टू रटाफाई दिस. 5 years इज द आंसर. कंपनीज लॉ में यू नो यू विल फाइंड अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस लाइक दिस विच विल बी फैक्चुअल. यू हैव टू रटाफाई दिस, रट्टा मारना है उनका. कोई कॉन्सेप्ट हर बार ही नहीं मिलेगा, कभी कभी मिल भी जाएगा. ओके, द गवर्नमेंट कंपनी और एनी कंपनी दैट हैज बीन इन एग्जिस्टेंस फॉर लेस देन डैश ईयर्स कांट मेक पॉलिटिकल कॉन्ट्रीब्यूशन. एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये पॉलिटिकल कॉन्ट्रीब्यूशन का. तो बस इसमें आपको बेसिकली ये बताना है, फॉर हाउ मेनी ईयर्स शुड द कंपनी बी इन एग्जिस्टेंस टू मेक अ पॉलिटिकल कॉन्ट्रीब्यूशन. 3 years, ये शायद कुछ लोगों को पता भी हो बिकॉज इट माइट फॉल इनटू जनरल कैटेगरी, बट इट इज देयर इन योर कंपनीज एक्ट. अगेन अ फैक्चुअल क्वेश्चन, नो कॉन्सेप्ट बिहाइंड इट, और देयर माइट बी अ कॉन्सेप्ट बिहाइंड इट, बट हमें तो रट्टा मारना है इसका कि 3 years के लिए एग्जिस्टेंस में होनी चाहिए. तो आई होप आपको कंपनीज लॉ के क्वेश्चन समझ आ रहे होंगे कि कैसे क्वेश्चन पूछे हुए हैं फ्रॉम कंपनीज लॉ. Another important topic in companies law is meeting and resolution. ठीक है, general meeting, special meeting, board meeting, AGM, EGM बहुत important है. Resolution, ordinary resolution, special resolution, concepts are very important. Go through it. अगर अभी तक भी नहीं पढ़ा है, make sure आप अच्छे से पढ़िए. Questions are going to be like this. They're going to be factual questions from companies law. आपको रट्टा मारना ही पड़ेगा. There's no other option. अगर अभी तक you haven't done companies law, you can start it from, you can start your preparation from companies law only. ठीक है, so the answer to this is general and special. Again, confusing options हैं. अगर आपको एक पता है, you know, if you know the meeting, if you don't know what kind of resolution, say ये होता है the terms of कॉन्ट्रैक्ट ऑफ प्रोस्पेक्टस के टर्म्स कैसे ऑल्टर होते हैं, अगर आपको नहीं पता है, सो इट कैन बी कंफ्यूजिंग. तो इसके लिए ऑब्वियसली यू शुड नो द कॉन्सेप्ट ऑफ प्रोस्पेक्टस, द कॉन्सेप्ट ऑफ टर्म्स ऑफ प्रोस्पेक्टस एंड हाउ यू कैन ऑल्टर द टर्म्स ऑफ प्रोस्पेक्टस. ऑल्सो सेक्शन इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट. ओके, अनदर क्वेश्चन विच कैन बी कंफ्यूजिंग, अगेन अ फैक्चुअल क्वेश्चन फ्रॉम कंपनीज लॉ. हियर द क्वेश्चन इज ऑन पनिशमेंट. ठीक है, तो डिविडेंड के ऊपर क्वेश्चन है, ऑन डिक्लेरेशन एंड पेमेंट ऑफ डिविडेंड्स. तो अगर 30 days तक द डिविडेंड हैज नॉट बीन पेड, वॉट विल बी द पनिशमेंट इन सच केस. इसमें आपको दो चीजें याद रखनी है, वॉट इज इम्प्रिजनमेंट ईयर्स, कितने साल तक की इम्प्रिजनमेंट है, एंड वॉट इज द अमाउंट ऑफ पेनल्टी. इफ यू नो बोथ ऑफ दीज थिंग्स यू विल बी एबल टू आंसर इट. अगर एक चीज पता है दूसरा नहीं पता, ऑप्शन आर सो क्लोज यू कैन गेट कन्फ्यूज. तो इससे हमें क्या समझ आता है, कंपनीज लॉ में सारे फैक्ट्स अच्छे से लर्न करने हैं, एंड ऑल्सो यू हैव टू रिटेन देम. एक बार ही लर्न करने से कुछ नहीं होगा, यू हैव टू कीप रिकॉलिंग देम इन योर माइंड सो दैट यू आर एबल टू रिकॉल देम ड्यूरिंग योर एग्जाम. इसके लिए मॉक्स देते रहिए, जितने मॉक्स हो सके दीजिए, एंड रिवाइज करते रहिए. वंस यू हैव कंप्लीटेड वन चैप्टर इन कंपनीज लॉ, कीप रिवाइजिंग दैट चैप्टर वंस ट्वाइस थ्राइस, जितनी बार हो सके, जब तक अच्छे से ना समझ आए. ठीक है, इफ यू फील लाइक ये क्वेश्चंस डिफिकल्ट लग रहे हैं, तो अभी तो ये फेज 1 है, फेज 2 और भी ज्यादा डिफिकल्ट होने वाला है कंपनीज लॉ में.
See, companies law is not difficult. Only that there are factual questions that are asked. So, इसलिए कुछ लोगों को you know difficult लग सकता है. But otherwise, companies law is very interesting. You know, you have to understand कि ये चीजें क्यों हो रही हैं. If you keep asking the question of why it is happening, you know, why is prospectus being altered या penalty क्यों है, तो आपको बहुत easily समझ आएगा. Next question. There should be at least one independent director who shall be a resident in India for at least a very, very, very easy question. Very easy question. 182 days. See, companies law mein aise easy question mein aayenge, difficult question mein aayenge. This is one such easy question. Next. Question number 24. The voting rights on a poll available to equity shareholders is in the proportion of their... Again, a very easy question. Ye toh jab aap paid up capital companies mein bhi padhte hain. Sorry. कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी में भी पढ़ते हैं तब भी कॉन्सेप्ट इज गिवन देयर कि वोटिंग राइट सिर्फ उनको मिलती है जिन्होंने पेड अप कैपिटल किया है पे किया है ठीक है सो इट इज इन द प्रोपोर्शन ऑफ देयर पेड अप कैपिटल इजी क्वेश्चन फ्रॉम कंपनीज लॉ नेक्स्ट क्वेश्चन एज पर सेक्शन 139 द डायरेक्टर शैल होल्ड द ऑफिस फ्रॉम द कंक्लूजन ऑफ फर्स्ट एजीएम टिल द कंक्लूजन ऑफ डैश बहुत इजी क्वेश्चन है अगर आप ये टॉपिक डायरेक्टर्स वाला इफ यू यू नो पिक अप द चैप्टर ऑफ डायरेक्टर्स आई थिंक उसका फर्स्ट 1-2 पेजेस में ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है कि फर्स्ट एजीएम से कितने एजीएम तक द डायरेक्टर रिमेन्स इन ऑफिस बहुत ही ज्यादा इजी क्वेश्चन है द आंसर इज 6th एजीएम नाउ इट कैन लुक कंफ्यूजिंग 2nd, 3rd, 4th, 5th बट अगर आपने पढ़ा होगा यू विल नो व्हाट द आंसर इज इट इज 6th एजीएम वेरी इजी क्वेश्चन तो हमने अभी तक ये समझा है कंपनीज लॉ से देर आर क्वेश्चन दैट आर डिफिकल्ट और देर आर क्वेश्चन दैट आर इजी ऑल्सो कभी कभी क्या होता है वी फील लाइक कि क्वेश्चन आर डिफिकल्ट बट ओनली दी ऑप्शन आर कन्फ्यूजिंग दैट इज वाई वी आर फीलिंग कि डिफिकल्ट है इफ यू नो द कॉन्सेप्ट ऑप्शन कन्फ्यूजिंग लगेंगे ही नहीं आपको बट अगर कॉन्सेप्ट में ही थोड़ी कन्फ्यूजन है तो सारे ऑप्शन इतने क्लोज हो सकते हैं कि यू कैन फील लाइक देर कन्फ्यूजिंग तो अभी तक आपने जो भी कॉन्सेप्ट नहीं पढ़े हैं उनको पढ़िए रिवाइज करिए that is the motive of this session. ठीक है The next 25 questions will be covered by Chetan sir. I hope अभी तक आपको समझ आ गया होगा Let's welcome Chetan sir for the further discussion on this topic. Yes, so we'll continue from the next for the next remaining questions. So half of the questions have been discussed by Karnima ma'am. So basically, she took up questions from Companies Act and Commerce and Accountancy and Costing. So Companies Act, which remaining questions and the rest of the three subjects that are Finance, Management and Economics. So those are questions I'm going to take. But before that, before I begin with those questions, very, very important piece of information for all of you that this is our application, anujindal.in. You can download this application in your smartphones from Google Play very helpful application for all the aspirants out there who are preparing for different regulatory body examinations or if you are preparing for UPSC or UGC NET so you will get a lot of study material free study material a lot of strategy videos past year analysis and all those stuff apart from that you can also join our telegram group iska link video ke description mein mil jayega okay and Also, if you have still not subscribed to our channel, you can subscribe and also hit the bell icon. Apart from that, as most of you must be aware ki ab hum sare examinations ke liye live padha rahe hain, kyunki RBI SEBI NABARD. To RBI SEBI NABARD in tino ke liye specifically live classes chal rahi hain. Okay. So if you want to have more information about those classes, ki unki timings kya hai. Who is the faculty who is taking those classes okay jo bhi information chahiye aapko live course ke bare mein you can visit our website also otherwise you can also call on this number which is 9999466225 this is our counselor's number to is pe the counselor will explain you in detail okay about everything okay so 9999466225 also very important you can give your feedback on this number आप अपना फीडबैक भी इस पे दे सकते हो रिगार्डिंग आर यूट्यूब सेशन जो भी हमारे यूट्यूब पे क्लासेस होती हैं वीडियोस होती हैं उनके बारे में भी आप फीडबैक दे सकते हो ऑन दिस नंबर यू कैन व्हाट्सएप योर फीडबैक बोथ पॉजिटिव एज वेल एज नेगेटिव पॉजिटिव है तो वो भी आप बताओ नेगेटिव कुछ फीडबैक है तो प्लीज डू ऑल्सो टेल अस यू कैन मैसेज यू कैन कॉल ऑन दिस नंबर ऑल राइट नाउ आई विल पिक अप फ्रॉम वेयर करनी माले यस सो क्वेश्चन 26
Now, this question, let us read the question. What is the question saying? The quorum for a meeting of the board of the company. अब ये companies act से question है और companies act से maximum factual question ही आते हैं. देखो ये analysis काफी different है from other ordinary analysis because in this analysis we are trying to peep into the mindset of the examiner कि examiner questions कैसे set करता है और which are what are the skills which is trying to test okay through this through the question वो आपकी कौन सी skills को test कर रहा है तो basically he checks your conceptual skills he checks your memory okay factual questions के through आपकी memory check करी जाती है okay then numerical questions से you know your numerical part की skill को check किया जाता है तो उसी based पे ये हमने analysis किया है to our objective is not to explain the question or explain the answer that काफी लोग पहले हमसे पहले चीज कर भी चुके हैं हमने भी वो चीज करी है अबाउट एक्सप्लेनिंग द क्वेश्चन सो आर पर्पस हियर इज नॉट टू एक्सप्लेन द क्वेश्चन रादर टू एक्सप्लेन यू द माइंडसेट और हाउ दिस क्वेश्चन इज फ्रेम्ड और व्हाट दिस क्वेश्चन इज ट्राइंग टू चेक इन द कैंडिडेट तो ये क्वेश्चन देखोगे कंपनीज एक्ट में मैक्सिमम फैक्चुअल क्वेश्चन ही बन पाते हैं कंसेप्चुअल क्वेश्चन भी होते हैं थोड़े बहुत लेकिन मैक्सिमम फैक्चुअल क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं फ्रॉम कंपनीज एक्ट तो कंपनीज एक्ट में इसीलिए थोड़ी सी क्रैमिंग ज्यादा करनी पड़ती है कैंडिडेट्स को तो मेमोरी भी आपकी काफी चेक होती है फ्रॉम कंपनीज एक्ट तो यहाँ पे अगेन काफी फैक्चुअल क्वेश्चन है ओके तो कंपनीज एक्ट के लिए काफी बार बताया भी है मैंने कि यू शुड प्रिपेयर अ चीट शीट या यू नो टेबल फॉर्म टेबल के फॉर्म में कंपनीज एक्ट को पढ़ना चीट शीट के थ्रू पढ़ना उससे क्या होता है उसको जब हम मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करते हैं तो हमको वो फैक्ट्स याद रह जाते हैं इन द एग्जामिनेशन हॉल तो मल्टीपल रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट होता है कंपनीज एक्ट में देन क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन देखोगे तो ये एनबीएफसी का क्वेश्चन है अब एनबीएफसी का टॉपिक फाइनेंस में भी लाइक करता है और इकोनॉमिक्स में भी लाइक करता है तो ऐसे काफी क्वेश्चंस आपको मिलेंगे एग्जामिनेशन में विच विल फॉल इन टू सब्जेक्ट्स और मे बी समटाइम्स इन थ्री सब्जेक्ट्स क्योंकि ओवरलैपिंग थोड़ी बहुत होती है तो एनबीएफसी का क्वेश्चन है अगेन फैक्चुअल बेस्ड फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन इसमें भी मंथ का क्वेश्चन है कि कितना मैक्सिमम डिपॉजिट एक्सेप्ट कर सकते हैं फॉर मैक्सिमम पीरियड तो यहाँ पे 5 years 60 months इज द आंसर ओके देन नेक्स्ट क्वेश्चन आरबीआई पेज इंटरेस्ट ऑन सीआरआर बैलेंस अब सीआरआर एसएलआर ये जो लिक्विडिटी की रिक्वायरमेंट्स होती है ओके फॉर कमर्शियल बैंक तो सीआरआर का कॉन्सेप्ट अगर आपको पता है तो देखो कुछ क्वेश्चन ऐसे भी मिलेंगे जिसमें कॉन्सेप्ट कंसेप्चुअल क्लैरिटी भी आपकी चेक हो रही है और फैक्चुअल नॉलेज या फिर मेमोरी भी आपकी चेक हो रही है कुछ क्वेश्चन सम क्वेश्चंस आर अ ब्लेंड ऑफ यू नो फैक्ट्स एंड कॉन्सेप्ट तो ये कुछ क्वेश्चन ये वाला क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि यू कैन से कॉन्सेप्ट भी है इसमें थोड़ा सा फैक्चुअल भी है इन द सेंस अब सीआरआर का कॉन्सेप्ट आपसे हमें पूछ रहे हैं तो आपको बेसिकली ये कंसेप्चुअली है बिकॉज यहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि सीआरआर किस लिए मेंटेन करते हैं और सीआरआर पे इंटरेस्ट मिलेगा नहीं मिलेगा तो इस क्वेश्चन का आंसर है जैसे कि सीआरआर पे कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता आरबीआई डज नॉट पे एनी इंटरेस्ट टू द कमर्शियल बैंक्स तो इस पे भी यू नो रिसर्चर्स या इस पे भी स्कॉलर्स पे डिस्कशन होता है कि भाई इस पे इंटरेस्ट मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए तो ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन है कि सीआरआर के बारे में आपको पता होगा तो आपको पता होगा कि इस पे इंटरेस्ट नहीं मिलता है ओके देन तो दिस क्वेश्चन वॉज फ्रॉम फाइनेंस सेक्शन देन नेक्स्ट क्वेश्चन 29 विच ऑफ द फॉलोइंग इज इनकरेक्ट अब देखो फिर से एनबीएफसी का क्वेश्चन है तो यहाँ पे भी आप देखोगे इट इज अगेन अ ब्लेंड ऑफ कॉन्सेप्ट एंड फैक्ट तो यहाँ पे कुछ फीचर्स दिए हैं आपको एनबीएफसी के कि क्या एनबीएफसी चेक इश्यू कर सकते हैं क्या एनबीएफसी डिमांड डिपॉजिट एक्सेप्ट कर सकते हैं या फिर सिर्फ टाइम डिपॉजिट एक्सेप्ट कर सकते हैं ओके तो यह भी जो फीचर्स है एनबीएफसी के सो इट इज अ मिक्स ऑफ कॉन्सेप्ट एंड फैक्ट ओके तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो है यहाँ पे आपसे पूछा इनकरेक्ट तो द इनकरेक्ट स्टेटमेंट इज इट्स डिपॉजिट्स आर इंश्योर्ड तो इनकी डिपॉजिट इंश्योर नहीं होती हैं बैंक्स में जो आप डिपॉजिट करते हो पैसा अपना डिमांड डिपॉजिट जो होती हैं वो इंश्योर्ड होती हैं ओके बट क्योंकि यहाँ पे डिमांड डिपॉजिट तो एनबीएफसी एक्सेप्ट कर नहीं सकता यहाँ पे जो भी होती है वो टाइम डिपॉजिट होती है या टर्म डिपॉजिट होती है बट दीज आर नॉट इंश्योर्ड बाय डीआईसीजीसी ओके देन तो ये मतलब कुछ ऐसे क्वेश्चन है ये तभी आप आंसर कर पाओगे जब आपने थोड़ा बहुत भी डिटेल में पढ़ा है देखो यहाँ पे भी और क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे कुछ क्वेश्चन फैक्चुअल आएंगे अब फैक्चुअल क्वेश्चन में भी कुछ इजी होते हैं कुछ डिफिकल्ट होते हैं
सिमिलरली कंसेप्चुअल क्वेश्चन में भी आप देखोगे कुछ इजी है, कुछ काफी डिफिकल्ट क्वेश्चन भी हो सकते हैं, तो वी विल एनालाइज देम वन बाय वन लाइक दिस क्वेश्चन, क्वेश्चन 30। अब ये करंट अफेयर से क्वेश्चन आया था, देखो करंट अफेयर से क्वेश्चन एक आधा आ जाता है फाइनेंस में से, बाकी किसी सब्जेक्ट में से इतना स्कोप नहीं बनता। कंपनीज एक्ट में से कोई करंट क्वेश्चन आ सकता है, फॉर इंस्टेंस अगर कोई करंट अमेंडमेंट आई है तो, अदरवाइज फाइनेंस में से करंट क्वेश्चन बनने के चांसेस हो सकते हैं, बट वो भी बहुत ज्यादा नहीं पूछते हैं, वो एक दो क्वेश्चन पूछ सकते हैं फ्रॉम फाइनेंस करंट। ओके, तो सेबी ने कोई रिसेंटली उस टाइम पे 2022 का क्वेश्चन है, तो जब भी एग्जाम हुआ था फरवरी में, इन फरवरी 2022, तो उस टाइम पे उसके आसपास सेबी ने कुछ एक फ्रेमवर्क लॉन्च किया था, तो उसके बारे में ये क्वेश्चन पूछ रहा है। देखो तो काफी ऑप्शन एलिमिनेट भी हो जाते हैं, चाहे क्वेश्चन फैक्चुअल हो, चाहे क्वेश्चन आपकी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग को चेक कर रहा हो, इररिस्पेक्टिव ऑफ दैट, आप क्वेश्चंस में एलिमिनेशन यूज करके भी काफी ऑप्शंस को हटा सकते हो, ताकि बाद में जब आप उन क्वेश्चंस को रिव्यू करो तो आप अगर लेना चाहो, अगर आपको लगता है कि भाई बहुत ही कम क्वेश्चन अटेम्प्ट करे हैं, इसमें तो एग्जाम क्लियर नहीं होगा, लेट सपोज अगर ऐसा लगता है, तो फिर कैलकुलेटेड गेस हम ले पाए। ओके यस, सो ये क्वेश्चन था, ये भी आई वुड से अब करंट से क्वेश्चन था और ये फैक्चुअल क्वेश्चन था। ओके, बट इसमें कुछ ऑप्शन आप एलिमिनेट कर सकते थे। देन नेक्स्ट इज क्वेश्चन 31 अबाउट ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड AIFs। ओके, तो आपके फाइनेंस में एक टॉपिक है ऑल्टरनेट सोर्सेज ऑफ फाइनेंस, इफ यू रिमेंबर। ओके, तो ऑल्दो उससे डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, बट ये फाइनेंस में ही लाई करता है। तो अब इसमें थोड़ा सा रेगुलेटरी क्वेश्चन उन्होंने पूछ लिया, एक क्वेश्चन थोड़ा सा रेगुलेशन से कनेक्टेड है कि एंजल फंड्स जो होते हैं, एंजल इन्वेस्टर्स कौन होते हैं, दे आर हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल जो फंडिंग करते हैं स्टार्टअप्स की बेसिकली। तो AIF के अंदर कैटेगरी 1 कैटेगरी 2 होती है, उस कैटेगरी 1 में एंजल फंड्स लाई करते हैं, एंजल इन्वेस्टर्स भी लाई करते हैं, तो उसकी मैक्सिमम लिमिट पूछी गई है। तो मैक्सिमम यू कैन हैव 200 एंजल इन्वेस्टर्स, नॉट मोर देन दैट। ओके, तो यहाँ पे भी वेरी वेरी फैक्चुअल क्वेश्चन, आई वुड से नंबर का क्वेश्चन है, नंबर जहां भी आते हैं काफी फैक्चुअल हो जाता है वो। देन 32 इफ द स्ट्राइक प्राइस, अब ये डेरिवेटिव्स जैसे आपके फ्यूचर्स फॉरवर्ड ऑप्शंस, तो ऑप्शंस के बारे में क्वेश्चन है और एक कॉल ऑप्शन के बारे में है, तो ये काफी कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। आई वुड से दिस इज अ वेरी कंसेप्चुअल क्वेश्चन, बिकॉज आपको पता होना चाहिए द कॉन्सेप्ट ऑफ इन मनी, एट मनी, आउट मनी, ये क्या होते हैं, व्हाट डू दे मीन। ओके, अमेरिकन यूरोपियन, तो कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, इफ यू नो दीज टर्म्स देन ओनली यू वुड बी इन अ पोजिशन टू आंसर दिस क्वेश्चन। ओके, तो कंसेप्चुअल क्वेश्चन में यही होता है कि यू कैन नॉट यू नो ब्लफ, मतलब आप ऐसा गेस वर्क नहीं चलता, फैक्चुअल में कंसेप्चुअल में दोनों में ही, मतलब स्पेशली कई बार ऐसा होता है कि आप ऑप्शन भी एलिमिनेट नहीं कर पाओगे, तो ऑप्शन एलिमिनेशन हर टाइम वर्क नहीं करता है, इट हैपन्स वेरी रेयरली। ओके यस, देन 33rd क्वेश्चन डेरिवेटिव्स, अगेन डेरिवेटिव्स का क्वेश्चन है। अब यहाँ पे पूछा है कि डेरिवेटिव्स की जो वैल्यू होती है, जैसे शेयर्स की वैल्यू होती है, डिबेंचर्स की वैल्यू होती है, तो डेरिवेटिव्स की वैल्यू किस तरीके से चेंज होती है या इंक्रीज। तो यहाँ पे भी आप देखोगे तो कुछ ऑप्शंस काफी वियर्ड है, एब्सर्ड है, लाइक ये ऑप्शंस एलिमिनेट हो जाएंगे। ओके, बाकी हो सकता है इन तीन क्वेश्चन में थोड़ा आपको डाउट हो, तो यहाँ पे द राइट आंसर इज द डेरिवेटिव की अपनी कोई वैल्यू नहीं होती, इट्स वैल्यू इज डिराइव्ड फ्रॉम द अंडरलाइन सिक्योरिटी, सो इट फ्लक्चुएट्स विद अंडरलाइन मार्केट प्राइस। तो ये क्वेश्चन भी कंसेप्चुअल है, तो अगर आपको इसके बारे में नहीं पता फॉर एग्जाम्पल, तो हो सकता है कुछ ऑप्शन आप एलिमिनेट कर भी दो, बट अगेन अगर आपको डेरिवेटिव का मतलब पता है कि डेरिवेटिव मतलब इट इज डिराइविंग इट्स वैल्यू फ्रॉम द अंडरलाइन सिक्योरिटी। ओके, वैसे तो डेरिवेटिव वर्ड को देखोगे उसका मतलब ये डेरिवेशन, कुछ डिराइव हो रहा है, तो वहां से भी अगर आप इस चीज को पकड़ पाओ, इवन इफ यू आर न्यू टू द कॉन्सेप्ट, वैसे तो कोई अगर सेबी का एग्जाम दे रहा है और उसको डेरिवेटिव के बारे में नहीं पता, देन यू नो यू कैन नॉट ब्लेम एनीबडी एक्सेप्ट यू। ओके, नाउ नेक्स्ट इज क्वेश्चन 34, विच ऑफ द फॉलोइंग इज इनकरेक्ट। तो यहाँ पे एक लिस्ट दी थी, तो आपको आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा सही मैच, कौन सा पेयर सही नहीं है। तो ये क्वेश्चन भी काफी इजी था। अब बैंक्स की रेगुलेशन करता है RBI, शेयर्स या सिक्योरिटी मार्केट्स का रेगुलेटर कौन है सेबी, इंश्योरेंस का रेगुलेटर IRDA, पेंशन का PFRDA। अब ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग मे बी सेंस में हो, वैसे तो ये ऑप्शन ऊपर के चार सही है, तो लास्ट ऑप्शन ही गलत होगा, वही आंसर होगा वैसे तो सिंपल, बट क्वेश्चन अगर थोड़ा सा मुश्किल भी होता, ये इतने आसान नहीं होते ऑप्शन, लेट अस अज्यूम, तो हो सकता है किसी को डाउट होता इन द 5th ऑप्शन कि MFI म्यूचुअल फंड का रेगुलेटर हो सकता है, बट नहीं,
एमफी क्या है? एसोसिएशन ऑफ म्यूचुअल फंड्स इन इंडिया। म्यूचुअल फंड्स को रेगुलेट तो सेबी ही करता है, लेकिन एमफी जो है आप ऐसा बोल सकते हो कि वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है एमफी, जो जिसका ऑब्जेक्टिव क्या है, टू प्रमोट द म्यूचुअल फंड्स इन इंडिया, टू प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट ऑफ इन्वेस्टर्स। तो यहाँ पे एमफी के मेंबर्स कौन है? एसेट मैनेजमेंट कंपनीज, एएमसीज, एएमसीज आर द मेंबर्स ऑफ एमपी। ओके, ऑलराइट, तो ये भी आपका सम सॉर्ट, मतलब कुछ सेंस में फैक्चुअल क्वेश्चन ही था, थोड़ा बहुत कंसेप्ट चेकिंग आपकी हो रही थी बट फैक्चुअल ही था। देन दिस क्वेश्चन 35, 3 ईयर लॉक इन पीरियड। अब देखो बहुत सारी सिक्योरिटीज ऐसी होती है जिनमें लॉक इन पीरियड होता है। ओके, लाइक फॉर इंस्टेंस ईएलएसएस, इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम, इनमें 3 साल का लॉक इन पीरियड होता है। ओके, नाउ इस क्वेश्चन की भी अगर आप बात करोगे तो 3 साल का ये जो 3 ईयर वाला फैक्ट है, ये फैक्ट है, बट लॉक इन पीरियड एज अ कॉन्सेप्ट, वो कॉन्सेप्ट भी आपका चेक हो रहा है कि आपको पता होना चाहिए लॉक इन पीरियड होता क्या है। लॉक इन पीरियड मतलब कितने टाइम तक आप उसको बेच नहीं सकते मार्केट में। ओके, ETF क्या होता है कंसेप्चुअली आपको पता होना चाहिए। तो कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं, मतलब काफी सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं इनफैक्ट, जहां पे कंसेप्चुअल क्लैरिटी, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग भी टेस्ट होती है और फैक्चुअल नॉलेज भी टेस्ट होती है। लाइक दिस क्वेश्चन 35, ओके, फ्रॉम फाइनेंस, फाइनेंस से क्वेश्चन था ये। नाउ क्वेश्चन 36, अब ये मैनेजमेंट स्टार्ट हो गया, फाइनेंस यहाँ पे हमारा खत्म हो गया है। नाउ मैनेजमेंट क्वेश्चन और लास्ट में इको के क्वेश्चन आएंगे। Now question 36, which of the following principles of HRD, human resource development? अब ये question थोड़ा easy है based on the options, but अगर options थोड़े से difficult होंगे तो questions tricky हो जाएगा। देखो वैसे भी ये questions memory based है, because SEBI का आपको question paper नहीं मिलता है, ना ही वो website पे आता है, कहीं भी नहीं आता है, तो इसलिए options थोड़े बहुत हमने खुद भी create करे हैं। So you may find कुछ discrepancy के questions, options exactly same ना हो एग्जाम से, लेकिन क्वेश्चन ऑलमोस्ट सेम है सारे, ऑप्शंस में थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है। ओके, तो अगर इस पर्टिकुलर ऑप्शन को देखो तो काफी ऑप्शंस आप यहां से एलिमिनेट कर पाओगे मैनेजमेंट में। देखो मैनेजमेंट में एक प्रॉब्लम ये होती है, मैनेजमेंट वैसे बहुत मुश्किल नहीं होता, लेकिन मैनेजमेंट में हमको कंफ्यूजन हो जाती है बिकॉज ऑप्शंस काफी क्लोज होते हैं काफी काफी टाइम, मतलब आपको ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा या आपको कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी नहीं है। कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी होने के बाद भी कुछ कई बार मैनेजमेंट के क्वेश्चंस ऐसे देखे गए हैं कि उनके ऑप्शंस में बहुत छोटा सा डिफरेंस होता है, तो उसको आइडेंटिफाई आप कब कर पाओगे? जब आपने बहुत अच्छे से समझा है मैनेजमेंट को, ठीक है, सुपरफिशियली पढ़ा है तो हो सकता है आप काफी क्वेश्चन के आंसर ना दे पाओ। लाइक इन दिस क्वेश्चन HRD में, अब देखो यहाँ पे कुछ कीवर्ड्स हैं जिससे आपको आंसर मिल जाएगा। ओके, रिस्पॉन्सिबिलिटी, शेयरिंग ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड अथॉरिटी, तो यहाँ से आपको आंसर मिल जाएगा। दिस शुड बी प्रिंसिपल ऑफ डेलीगेशन। डेलीगेशन क्या होता है? रिस्पॉन्सिबिलिटी को शेयर करना, डेलीगेट करना। तो ऑल दो जिसकी इंग्लिश वोकैबुलरी अच्छी होगी वो काफी क्वेश्चन कर पाएगा मैनेजमेंट के या किसी भी सब्जेक्ट के, बिकॉज कुछ क्वेश्चन वर्ड के मीनिंग में से उसका आंसर निकल जाता है। तो वोकैबुलरी अच्छी होना भी एक एडिट एडवांटेज होता है इन कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन, बिकॉज मतलब 1% या 2% क्वेश्चन हो जाते हैं कई बार आपकी बेटर इंग्लिश की वजह से भी, राइट? यस, तो प्रिंसिपल ऑफ डेलीगेशन इज द राइट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। तो यहाँ पे भी कंसेप्चुअल क्लैरिटी आपकी चेक हो रही है। 37 क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग ट्रांजेक्शनल थ्योरी इज कंसर्न्ड, अगेन अ कंसेप्चुअल क्वेश्चन। अब आपको पता होना चाहिए ट्रांजेक्शनल थ्योरी क्या होती है, वट आर द डिफरेंट थ्योरीज, आपने सारी थ्योरीज पढ़ी हो, इनका क्रक्स आपको पता हो, इनकी डेफिनेशन आपको पता हो, तो वही कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग यहाँ पे चेक हो रही है मैनेजमेंट में। एंड दिस द आंसर फॉर दिस इज मैनेजमेंट लीडरशिप थ्योरी, या इसको हम सिर्फ मैनेजमेंट थ्योरी भी बोल देते हैं। ओके, मूविंग ऑन, नेक्स्ट इज क्वेश्चन 38, अगेन फ्रॉम मैनेजमेंट, विच ऑफ द फॉलोइंग रोल्स ऑफ अ लीडर इज कंसर्न्ड विद कनेक्टिंग टू पीपल बोथ इनसाइड एंड आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन। देखो एक जो लीडर होता है, एक जो मैनेजर होता है, वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ रोल्स प्ले करता है, उसके बहुत सारे रोल्स होते हैं, लाइक रोल ऑफ अ कम्युनिकेटर, रोल ऑफ अ मोटिवेटर, इन्फ्लुएंसर। लेकिन इस पर्टिकुलर केस में आपसे वो पूछ रहे हैं, ही इज एक्टिंग एज अ लिंकिंग पिन बिटवीन पीपल आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन एंड पीपल इनसाइड। तो यहाँ पे वो एक लिंकिंग पिन का काम कर रहा है, तो इसलिए द आंसर वुड बी नेटवर्कर, द आंसर वुड बी नेटवर्कर। अगेन ये क्वेश्चन आप तभी आंसर कर पाओगे जब आपने डिफरेंट रोल्स पढ़े होंगे। ओके, सो अगेन आई वुड से अ कंसेप्चुअल क्वेश्चन। तो मैनेजमेंट में कंसेप्चुअल क्वेश्चन काफी ज्यादा मिल सकते हैं आपको, स्पेसिफिकली मैनेजमेंट में, इकोनॉमिक्स में कंसेप्चुअल क्वेश्चन ज्यादा हो सकते हैं। देखो कंपनीज एक्ट में फैक्चुअल ज्यादा होते हैं,
कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी में आई वुड से कंसेप्चुअल होंगे मेजरली, कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी में. कॉस्टिंग में फैक्चुअल, वहां पे देखो कॉस्ट अकाउंटिंग में भी ज्यादातर आपको कंसेप्चुअली मिलेंगे, फैक्चुअल होने के चांस कम होते हैं. फैक्चुअल ज्यादा होते हैं कंपनीज एक्ट में, और फाइनेंस में थोड़े बहुत हो सकते हैं फैक्चुअल. ओके, इन दैट सेंस राइट. ओके, द नेक्स्ट इज क्वेश्चन 39, विच ऑफ द फॉलोइंग फंक्शन ऑफ डायरेक्टिंग इज कंसर्न. अब देखो डायरेक्टिंग के अंदर बहुत सारे फंक्शन होते हैं, लाइक कम्युनिकेशन, लीडरशिप, मोटिवेशन, सुपरविजन. ओके, तो सुपरविजन इज द राइट आंसर हियर, बिकॉज दिस क्वेश्चन इज आस्किंग यू विच फंक्शन ऑफ डायरेक्टिंग इज कंसर्न विद गिविंग instructions. अब इंस्ट्रक्शन देने वाली चीज किस में आएगी, सुपरविजन में. तो क्वेश्चन बहुत मुश्किल नहीं है. मैनेजमेंट के पांच बेसिक फंक्शन होते हैं, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग. तो उसका बेसिक भी, किसी को उसके बारे में उसकी बेसिक नॉलेज भी होगी, वो भी इसका आंसर कर पाएगा, बिकॉज डायरेक्टिंग के अंदर हम ये चीजें पढ़ते हैं, सुपरविजन, लीडरशिप, मोटिवेशन, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. तो नॉट वेरी डिफिकल्ट आई वुड से. Then next question 40, which leadership style is built around transparency, genuineness towards employees. अब देखो यहाँ से कोई बहुत मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, मतलब जो मैं वो वोकैबुलरी वाला पॉइंट आपको बोल रहा था, ऑथेंटिक का मतलब यही होता है, ऑनेस्टी, ट्रांसपेरेंसी. तो एक तरीके से देखने में लग रहा है कि यही सही आंसर होना चाहिए, बट अगेन इट्स बेटर कि हमको, मतलब हमारा आंसर करने में कॉन्फिडेंस कब ज्यादा होगा, जब हमको सारी की सारी थ्योरीज के बेसिक्स पता होंगे, देन ओनली वी विल बी मोर कॉन्फिडेंट टू आंसर सच क्वेश्चन. ओके, सो द राइट आंसर इज ऑथेंटिक लीडरशिप. अगेन आई वुड से अ कंसेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन फ्रॉम मैनेजमेंट. देन क्वेश्चन 41, विच ऑफ द फॉलोइंग इज इम्प्लीकेशन. अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी था, मतलब ट्रिकी इन द सेंस ऑप्शन भी थोड़े बहुत, एक दो क्वेश्चन में, एक दो ऑप्शन में कंफ्यूजन था. और इस क्वेश्चन को भी ध्यान से पढ़ोगे, यहाँ पे क्या है, इम्प्लीकेशन ऑफ हैविंग हाई मोराल. मतलब अगर हाई मोराल आपका कॉज है, इफ हाई मोराल इज द कॉज, तो उसका इफेक्ट क्या होगा, उसका इफेक्ट क्या हो सकता है इन द ऑर्गेनाइजेशन. देखो दो चीजें हैं, या तो हो सकता है कि भाई कॉज आइडेंटिफाई करो जिसकी वजह से हाई मोराल इफेक्ट आएगा. तो हाई मोराल कैन बी कॉज, हाई मोराल कैन बी इफेक्ट. क्वेश्चन में क्या पूछ रहे हैं वो समझना बहुत इंपॉर्टेंट है. लाइक इन दिस क्वेश्चन देयर आर सी इंप्लीकेशन ऑफ हैविंग हाई मोराल. हाई मोराल है, इट इज द कॉज, उसकी वजह से क्या इंप्लीकेशन हो सकती है, क्या इफेक्ट आ सकता है. सो वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड. तो मैनेजमेंट में यही है कि क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना और समझना एग्जैक्टली क्या पूछ रहे हैं आपसे. तो इसकी इंप्लीकेशन होगी रिड्यूसेस कंफ्लिक्ट एंड प्रमोट टाइमली रेजोल्यूशन. अब देखो यहाँ पे कुछ ऑप्शन एलिमिनेट होंगे, एलिमिनेशन टेक्निक देखो कैसे लग रही है. अगर मोराल अच्छा होगा, हाई होगा, तो क्या वो कंफ्लिक्ट क्रिएट करेगा? नो, ये तो नेगेटिव ऑप्शन है, एलिमिनेट कर दिया. उस अब मोराल हाई है तो उससे डिसीजन मेकिंग फास्ट होगा, स्लो होगा, फास्ट होगा ना, डिले थोड़ी ना होगा, अगेन एलिमिनेटेड. अब हो सकता है आपको डाउट हो रहा हो शायद ए डी और ई में, इट मे बी पॉसिबल. ओके, तो अब ध्यान से पढ़ना है, आंसर आएगा. ओके, चर्निंग करनी है, थोड़ा सा सोचना है, थॉट प्रोसेस को अपना एक्टिव रखना है, तो आ जाएगा आंसर. हाई मोराल से एंटरटेनमेंट होगा वर्क प्लेस में, नॉट नेसेसरी. हाई मोराल से आपकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो सकती है, बट उससे एंटरटेनमेंट बढ़ जाएगा ऑफिस में, ये तो कोई जरूरी नहीं है. हाँ, ये जरूर हो सकता है कि उल्टा, मतलब इफ एक्टिविटीज, फन एक्टिविटीज हैपन रेगुलरली इन द ऑर्गेनाइजेशन, ओके, तो उससे मोराल इंक्रीज हो सकता है मे बी, बट नॉट द अदर वे अराउंड. ओके, सो दिस इज एलिमिनेटेड. देन हैविंग अ लॉट ऑफ मनी. अब आपका मोराल हाई है तो उससे आपकी सैलरी इंक्रीज हो, ऐसा कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है. ओके, अगेन हैविंग अ लॉट ऑफ मनी इज नॉट अ डायरेक्ट इंप्लीकेशन, आई वुड से, मतलब इट्स नॉट अ वेरी आई वुड से कन्विंसिंग आंसर. सो द मोस्ट कन्विंसिंग आंसर आई वुड से इन मैनेजमेंट, मतलब इन दिस क्वेश्चन, वुड बी ऑप्शन नंबर ए. तो अगेन कंसेप्चुअल क्लैरिटी का क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए कॉन्सेप्ट ऑफ मोराल, यू शुड नो द इफेक्ट्स ऑफ मोराल. ओके, तो वहीं से इसका आंसर आपको फिर मिल जाएगा. मूविंग ऑन, क्वेश्चन 42. अब ये क्वेश्चन है रिगार्डिंग टाइप्स ऑफ कॉस्ट. तो ये दिस क्वेश्चन कैन लाई इन यू नो इकोनॉमिक्स ऑल्सो, दिस क्वेश्चन कैन लाई इन कॉस्टिंग ऑल्सो, दिस क्वेश्चन कुड बी अ पार्ट ऑफ इकोनॉमिक्स और कॉस्टिंग और मैनेजमेंट, मतलब की अलग अलग सब्जेक्ट्स का पार्ट ये हो सकता है. ओके, इन दैट सेंस, बट इकोनॉमिक्स में भी ये चीज हम पढ़ते हैं, लाइक वॉट इज इम्प्यूटेड कॉस्ट, वॉट इज इम्प्लिसिट कॉस्ट, वॉट इज एक्सप्लिसिट कॉस्ट. तो ये
थोड़ा सा कंसेप्चुअल और फैक्चुअल का मिक्सचर क्वेश्चन टाइप है, इन द सेंस कि इम्प्यूटेड कॉस्ट का अदर नेम पूछा है. इम्प्यूटेड कॉस्ट के मल्टीपल नेम्स होते हैं. इम्प्यूटेड कॉस्ट इज कॉल्ड नोशनल कॉस्ट, इट इज कॉल्ड इम्प्लाइड कॉस्ट, तो डिफरेंट, दीज आर डिफरेंट नेम, इम्प्लिसिट, ये तीन चार नाम है इसके. ओके, तो द करेक्ट आंसर इज नोशनल कॉस्ट. तो इकोनॉमिक्स में भी हम पढ़ते हैं और कॉस्टिंग में या कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी में भी हम टाइप्स ऑफ कॉस्ट वाली चीज पढ़ लेते हैं. नेक्स्ट इज व्हाट इज द रिलेशनशिप बिटवीन जीडीपी एंड जीएनपी. नेशनल इनकम से क्वेश्चन है एंड अगेन आई वुड से कंसेप्चुअल क्वेश्चन. ये भी एक कंसेप्चुअल क्वेश्चन ही है. व्हाई? बिकॉज़ ऑल्दो स्कूल टाइम पे हम ये चीजें रट लेते थे, लेकिन अब हम स्कूल में नहीं है, अब ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम है, तो यहाँ पे कंसेप्चुअली समझना बहुत इंपॉर्टेंट है. बिकॉज क्वेश्चन हमेशा स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं आते हैं. कुछ क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड हो सकते हैं, बट अगेन कुछ क्वेश्चंस काफी ट्विस्टेड भी आपको मिलेंगे. एंड स्पेशली सेबी अपने एग्जामिनेशंस का लेवल इंक्रीज ही कर रहा है. यू कैन एक्सपेक्ट द डिफिकल्टी लेवल टू बी अ बिट हायर दिस टाइम. ओके, सो रिलेशनशिप बिटवीन जीडीपी एंड जीएनपी में डिफरेंस क्या होता है? दिस इज डोमेस्टिक, दिस इज नेशनल. तो यही डिफरेंस इसका आंसर है. तो डिफरेंस इज नेट फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड इज एडेड टू जीडीपी. डोमेस्टिक में NFIA, डोमेस्टिक में NFIA ऐड कर दोगे तो जीएनपी, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, आपके पास आ जाएगा. तो अगेन अ कंसेप्चुअल क्वेश्चन आई वुड से. देन नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रॉम इकोनॉमिक्स, क्वेश्चन 44. अब मार्केट स्ट्रक्चर से क्वेश्चन है, परफेक्ट कंपटीशन, ओलिगोपोली, मोनोपोली, मोनोपोलिस्टिक. और ये टॉपिक मतलब इकोनॉमिक्स में स्पेशली इन्होंने 2022 के फेज वन में इकोनॉमिक्स में काफी डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछे थे. डिफिकल्ट इन द सेंस अगर आपको क्लैरिटी होगी, कंसेप्चुअल क्लैरिटी होगी, तो ही आप इसको, इन क्वेश्चन का आंसर कर पाए होगे. अदरवाइज जिन्होंने इकोनॉमिक्स को बहुत सुपरफिशियली पढ़ा, ऊपर ऊपर से पढ़ा, वो लोग आंसर नहीं कर पाए. और ये मैंने जब मैं उस टाइम पे पढ़ा रहा था, मैंने काफी बार लोगों, मतलब कैंडिडेट्स को बोला था इकोनॉमिक्स को अच्छे से कवर करो. ओके, बिकॉज इकोनॉमिक्स काफी कंसेप्चुअल सब्जेक्ट है इन इटसेल्फ. तो इफ द एग्जामिनर आस्क यू अ लिटिल डिफिकल्ट कंसेप्चुअल क्वेश्चन जो कि 2022 में पूछे गए थे, देन यू वुड बी इन अ ट्रबल. ओके, तो यहाँ पे ओलिगोपोली के बारे में क्वेश्चन है, उसके रिगार्डिंग कुछ स्टेटमेंट गिवन है. सो वेरी वेरी कंसेप्चुअल क्वेश्चन आई वुड से. सो द राइट आंसर इज नैश इक्विलिब्रियम इज बेस्ड ऑन आउटपुट. दिस इज द करेक्ट स्टेटमेंट. दिस इज इनकरेक्ट. कार्टल जो होता है वो कॉपरेटिव होता है, नॉन कॉपरेटिव नहीं होता. ओके, इट इज कल्यूसिव इन दैट सेंस, मतलब कॉपरेटिव नेचर का होता है. ओलिगोपोली इज मोर कॉम्पिटेटिव, नो. परफेक्ट कॉम्पिटिशन इज मोर कॉम्पिटेटिव. लॉट ऑफ फर्म्स, नो, देर आर लिमिटेड फर्म्स इन ओलिगोपोली. प्री एंट्री एग्जिट, नो, देयर इज प्री एंट्री एग्जिट होती है हमारी, परफेक्ट कंपटीशन. ओके, सो दीज ऑप्शंस गेट एलिमिनेटेड. देन नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 45, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज इनकरेक्ट रिगार्डिंग एलएम कर्व. तो आईएसएलएम फ्रेमवर्क काफी इंपॉर्टेंट होता है, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स, आईएसएलएम कर्व. तो आईएस कर्व, एलएम कर्व, ये कब शिफ्ट होते हैं? ओके, इनका स्लोप कौन से फैक्टर्स पे डिपेंड होता है? तो ये सारे कॉन्सेप्ट्स हैं. दीज आर प्योर प्योर कॉन्सेप्ट्स, और जिनको समझना बहुत इजी नहीं है इकोनॉमिक्स के कॉन्सेप्ट्स को, स्पेशली पीपल फ्रॉम नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड जो फर्स्ट टाइम पढ़ रहे होंगे, उनको कुछ टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा. इतनी इजीली आप नहीं समझ पाओगे, ये कुछ कॉन्सेप्ट्स थोड़े से ट्रिकी होते हैं. ओके, सो इन दिस क्वेश्चन द राइट आंसर इज हाई इंटरेस्ट रेट इलास्टिसिटी. तो ये जो है ये इनकरेक्ट है, इट इज आस्किंग यू इनकरेक्ट. तो क्वेश्चन में, एग्जामिनेशन में बहुत ध्यान से पढ़ना, दे आर आस्किंग इनकरेक्ट और करेक्ट क्या पूछ रहे हैं. ओके, कई बार ये भी होगा इज नॉट इनकरेक्ट. तो नॉट इनकरेक्ट का मतलब क्या होगा? अगर ऐसा लिखा होगा नॉट इनकरेक्ट इज इक्वल टू करेक्ट, तो कंफ्यूज करने के लिए ऐसे भी आपको कंफ्यूज किया जा सकता है. तो आपकी अवेयरनेस, प्रेजेंस ऑफ माइंड, ये भी चेक हो रही है. तो हम तो एक्सक्यूज देते हैं, भाई सिली मिस्टेक हो गई, हमको आ रहा था, बट ये भी तो चेक हो रहा है एग्जामिनेशन में. आपकी मेमोरी चेक हो रही है, कंसेप्चुअल क्लैरिटी चेक हो रही है. ओके, आपकी अवेयरनेस भी चेक हो रही है, कितने आप अवेयर हो एग्जामिनेशन में, कितना ध्यान से चीजों को पढ़ रहे हो, बारीकियों को, मतलब यू नो, कैन यू रीड इन बिटवीन द लाइंस, कितने आप मेटिकुलस हो, कितने आप अवेयर हो, कितने आप नो. तो ये सारी चीजें भी चेक होती है एग्जाम में. दीज स्किल्स आर ऑल्सो बींग चेक्ड फॉर एन ऑफिसर. ऑफिसर में ये क्वालिटीज भी चाहिए. ओके, देन 46th क्वेश्चन, व्हाट इज द इक्विलिब्रियम प्राइस एंड क्वांटिटी. अब यहाँ पे कंसेप्चुअल, वैसे न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, बट कंसेप्ट भी चेक हो रहा है. बिकॉज सबसे पहले आपको पता होना चाहिए इक्विलिब्रियम क्या होता है, और इक्विलिब्रियम होगा तो आपको ये भी पता होना चाहिए दैट डिमांड वुड बी इक्वल टू सप्लाई. फिर आप इन दोनों को इक्वेट करके, दोनों इक्वेशंस को इक्वेट करके, फिर आप
प्राइस और क्वांटिटी की वैल्यू निकालोगे। तो ये क्वेश्चन वैसे बहुत मुश्किल नहीं था, दिस वॉज नॉट वेरी डिफिकल्ट क्वेश्चन। देन क्वेश्चन 47 अबाउट टैक्स बर्डन। तो टैक्स बर्डन प्रोड्यूसर बियर करेगा कि कंज्यूमर बियर करेगा, ये डिपेंड करता है इलास्टिसिटी ऑफ योर डिमांड एंड सप्लाई कर्व। व्हेन योर डिमांड कर्व इज मोर इलास्टिक देन द सप्लाई कर्व, इन दैट केस प्रोड्यूसर बियर्स मोर बर्डन। इन दैट केस प्रोड्यूसर बियर्स मोर बर्डन। अगेन आई वुड से वेरी वेरी कंसेप्चुअल क्वेश्चन। तो ये चीजें इकोनॉमिक्स में काफी कंसेप्चुअल क्वेश्चन आए थे, और काफी स्कोप होता है इकोनॉमिक्स में कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछने का। ओके, सो यू हैव टू बी वेरी वेरी साउंड विद द कॉन्सेप्ट्स। द लास्ट क्वेश्चन विच आई हैव टू डिस्कस विद यू, वी हैव 48 क्वेश्चंस बिकॉज इट इज मेमोरी बेस्ड, वी डोंट हैव द एंटायर 50 क्वेश्चंस। क्वेश्चन 48, व्हाट डू यू मीन बाय बैलेंस ऑफ पेमेंट ऑलवेज बैलेंस, इस स्टेटमेंट का क्या मतलब है। ओके, नाउ अगेन काफी कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, बिकॉज बैलेंस ऑफ पेमेंट्स का आपको कॉम्पोनेंट्स, अब कुछ काफी कैंडिडेट सिर्फ कॉम्पोनेंट्स पढ़ के चले जाते हैं बट दे डू नॉट अंडरस्टैंड द जिस्ट और द यू नो फाउंडेशन की बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या है, किस तरीके से स्टेटमेंट बन रही है, व्हाट इट इज डिपिक्टिंग। सो द करेक्ट आंसर इज सरप्लस और डेफिसिट इन द करंट अकाउंट इज बैलेंस्ड बाय द सरप्लस और डेफिसिट इन द कैपिटल अकाउंट। दो अकाउंट होते हैं करंट कैपिटल, सो ऑलवेज बैलेंस। व्हाई? बिकॉज डेफिसिट इन वन वुड बी कवर्ड बाय सरप्लस इन अनदर। ओके, ऑल्दो इसमें और भी काफी चीजें हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट में, मोर डीपर देन दिस। Yes, so these were the questions, important questions which I had to discuss with you. So the purpose was for today's session is that it is not just an ordinary analysis. The analysis is made to you know help you analyze ki examiner kis mindset se examination bana raha hai SEBI ka aur wo kya skills aapki test kar raha hai. So one thing you can do from this session is you can check the weightage of conceptual questions being asked, the weightage of factual questions, the weightage of numericals. Although this is only one paper, we will be having more such sessions. So this was 2022 phase 1 paper 2. So 2020 ka bhi humare paas exam paper hai, past year ka. 2022 mein bhi aapka phase 1 phase 2, 2020 mein bhi phase 1 phase 2. So we have 4 papers to analyze. Because 2020 se pehle, jo 2018 mein exam hua tha, तब सिलेबस बिल्कुल डिफरेंट था, सिलेबस बहुत इंटायरली डिफरेंट। 2020 में सिलेबस को पूरा रिवैम्प कर दिया है, पूरा चेंज कर दिया है, सो दैट नॉन कॉमर्स स्टूडेंट्स कैन आल्सो अपीयर। पहले जो पेपर था वो बहुत टेक्निकल था, मतलब सिक्योरिटीज मार्केट से ही मेजरली पेपर आता था, और उसमें भी सारा रेगुलेशन रूल्स काफी टेक्निकल, मतलब स्पेशली CA और CS स्टूडेंट वुड हैव फाइंड इट इजियर एज कम्पेयर टू अदर्स। बट अब एग्जाम इन्होंने ऐसा मतलब पैटर्न सिलेबस ऐसा कर दिया है कि एवरीबडी almost stands on an equal position, matlab non-commerce people can also now and it is very surprising or not very surprising but yes kafi btechs clear kar rahe hain exam ko, what we are analyzing that the weightage of candidates who are clearing the SEBI exam, so if I divide it between commerce and non-commerce, so it is 50-50, almost 50-50 weightage. So aisa kuch nahi hai ki commerce students are मोर कॉमर्स पीपल आर गेटिंग सिलेक्टेड, ऐसा कोई नहीं, ऐसा कोई स्टैटिस्टिक नहीं है। द स्टैटिस्टिक सेज दैट ऑलमोस्ट इक्वल वेटेज ऑफ बोथ कॉमर्स एंड नॉन कॉमर्स कैंडिडेट्स आर गेटिंग सिलेक्टेड एज सेबी ग्रेड ए ऑफिसर। चलिए, ऑन दैट नोट आई क्लोज द सेशन हियर। इफ यू हैव एनी डाउट क्वेरी, एनी कंफ्यूजन इन एनी क्वेश्चन और एनी थिंग, यू कैन पोस्ट इट इन द कॉमेंट सेक्शन बिलो, आई विल बी मोर देन हैप्पी टू आंसर योर डाउट। ओके गाइज, आई विल टेक योर लीव नाउ, गुड बाय, टेक केयर and have a nice day.